अरे एक ही जिजकी एक ही गाँव भी आ गया, मेहनती भी नहीं मिल रही यार। दो चार छोरा ही दिख जाए गाँव कटा लूँ यार। अरे यार भाई लानो कहाँ जा रहे हैं? कहीं नहीं भाई यार, रुपयान के जुगाड़ में टेल रहे हैं। अयो खेत दिख रहा था हम। हाँ एक को टेको ले लो, हम तो रुपया होगा। हाँ, कितना बीघा हो? अरे भाई ये देख लो, ये 1 बीघा खेत लगो, हमारे हिसाब से ले लो टेको। हाँ तो फिर धनुंगा आ जाऊंगा। हाँ धनु बजा जो भाई। कई रुपए बीघा लेगा? अरे 1 बीघा ले लो आप, तुम तो घर का ही है, तुम अपने हिसाब से 1000 रुपये ले ली। हाँ ठीक है, कोई दिक्कत। धनु बजा जो। हाँ धनुंगा सर जाऊंगा। भाई आज तो रुपयान की जुगाड़ हो गई यार, आज तो मजे आ गए, एक ही जिलिए।